राम दोस्तों, ड्राई फ्रूट व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। ये आज का इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। वो है अपनी डोमिनार को लेके। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, मेन बात करूँगा। एक्चुअल में ना यार, डोमिनार का सबको इशू आता है कि चेन से साउंड आते हैं खड्डों में, ठक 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 की आवाज़ आती है। मैंने फेस किया है, बट जो नया बाइक लिया था तो उसका यार सोल्यूशन मुझे पता लग गया था कि इशू है क्या है। यार डोमिनार में ना, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे चेन है, ठीक है, और ये चेन के नीचे आप देख सकते हो, ठीक है, चेन के नीचे दिख रहा होगा आपको। तो एक्चुअल केस में होता क्या है कि जो चेन स्लाइडर की रबड़ है ना, ये ऑल द टाइम ख़राब हो जाती है। कई बार क्या है, कंपनी से ख़राब आती है या ज़्यादा रनिंग होने की वजह से ख़राब हो जाती है, तो उस वजह से खड्डों में साउंड आता है। तो अगर आप ये फेस कर रहे हो साउंड का इशू, खड्डों में मेजरली जो साउंड आता है वो खड्डों में ही आता है, ठक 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 करके वो खड्डों में आता है। अगर आपको इशू आ रहा है देन आप अपना चेन स्लाइडर चेक कर सकते हो। चेन स्लाइडर का इशू रहता है इसमें, जो कि मैं चेंज करवा चुका हूँ इसको ऑलरेडी। तो उसके बाद से बाइक में कोई आवाज़ नहीं आ रही है और मेरी बाइक चल चुकी है 35,000 किलोमीटर।